हेलो दोस्तों, ये टॉर्च आई थी हमारे पास। आई क्या थी, हमने बेची थी। नई टॉर्च बेची थी हमने, फिर वापसी आ गई। कस्टमर का कहना ये है कि ये बैटरी कम चल रही है इसकी, और हम इसको बदलते हैं और इसको खोलते हैं, देखते हैं। ये रहा इसका नया सेल, हमने मंगवा लिया है। अब हम इसको बदलते हैं। चलो पहले तो इसको खोलते हैं। ये रहा इसका पुराना सेल और ये रहा हमारा नया सेल। चलो ये डालते हैं इसको अब।